हाय एवरीवन, गुड इवनिंग। तो ये देखिए मेरी बेटी को दवा खिला रहे थे, सारा दवा लेके आए हैं क्योंकि हो गया है इसे सर्दी खांसी। ये देखिए अभी ये वाला दवाई पिला दिए हैं और अभी एक बाकी है। कहाँ गया दवा दे। बहुत ऑनलाइन वायरल हो रहा था कोल्ड एंड कफ के लिए, तो ये देखिए मैंने भी ऑनलाइन मंगाया और सही में ये बहुत असरदार है क्योंकि मैंने कल यूज़ किया था तो कल मेरे बेबी पे रात भर सोया भी आराम से। तो जिसके भी कोल्ड एंड कफ है तो प्लीज़ ये मंगा लिया। और मैं ये ऑनलाइन मंगाई थी, लेट आ रहे थे, इसके वजह से मैंने ये दवाई ले लिया। वरना अगर ये पहले मिल जाता, मेडिकल स्टोर में नहीं मिल रहा था तो ऑनलाइन ऑर्डर किया, तो लेट आया इसलिए वो दवाई नहीं मंगाई।